अब उस मकाम पर हूँ जहाँ मैं तुम्हें याद तो करता हूँ, मगर तुम्हें वापस लाने की ख्वाहिश नहीं करता। ये फर्क बहुत छोटा है मगर मेरे अंदर बेहद बड़ा हो गया है। कभी मैं सोचता था कि शायद वक्त सब कुछ ठीक कर देगा, मगर वक्त ने ठीक नहीं क्या, बस आदत डाल दी है। अब तुम्हारा नाम सुनकर दिल नहीं टूटता, बस एक हल्की सी खामोशी आती है जैसे किसी पुराने दरवाजे पर हाथ रख दिया हो और वो खिलता नहीं। मैंने तुम्हें याद करना बंद नहीं किया, बस इस याद को अपनी जिंदगी से अलग कर दिया है। अब वो मेरे साथ नहीं चलती, बस कभी कभी सामने आ जाती है, कभी कभी लगता है हम दोनों ने बहुत कुछ खो दिया, और शायद सबसे ज्यादा वक्त जो हम साथ होकर भी मुकम्मल न जीत सके। मैंने तुम्हें इल्जाम देना छोड़ दिया है, क्योंकि मैं समझ गया हूँ कि कुछ रिश्ते किसी एक वजह से नहीं टूटते, वो आहिस्ता आहिस्ता खत्म होते हैं। अब जब भी पुराने लम्हे याद आते हैं तो मैं इनसे भागता नहीं, बस इन्हें देखता हूँ और आगे बढ़ जाता हूँ जिसे कोई पुरानी फिल्म हो। मैंने अपनी जिंदगी में एक नया सुकून ढूंढ लिया है। ये खुशी नहीं मगर तकलीफ भी नहीं, बस एक हल्की सी मौजूदगी है। कभी कभी फिर भी कमजोर हो जाता है, मगर अब मैं उसे रोकता नहीं, क्योंकि मैंने सीख लिया है कि हर एहसास को दबाना जरूरी नहीं। मैंने लोगों से भी थोड़ा फासले रखना शुरू किया है। ना नफरत है ना नाराजी, बस अब मैं जल्दी किसी के करीब यहीं जाता, क्योंकि मैंने सीख लिया है कि करीब आना आसान है और जुदा होना मुश्किल। अब मैं ज्यादा किसी से बात नहीं करता, ना इसलिए कि मुझे लोग नहीं चाहें, बल्कि इसलिए कि मैं खुद को सुनना चाहता हूँ जो बेहद अरसे से खामोश था। मैंने अपने अंदर की आवाज को दोबारा पहचानना शुरू किया है। वो कहती है कि सब कुछ खत्म नहीं हवा, बस शक्ल बदल गई है।
कभी कभी लगता है मैं वो इंसान नहीं रहा जो तुम्हारे साथ था, मगर शायद यही जिंदगी है कि हम बदल जाते हैं। अब मैं तुम्हें रोकने की कोशिश नहीं करता, तुम्हारी याद को न वक्त को, क्योंकि मैंने समझ लिया है कि जो जाता है वो वापस उसी शक्ल में नहीं आता। मैंने अपनी कहानी को दोबारा लिखना शुरू किया है। उसमें तुम एक बाब थे, पूरा नॉवल नहीं, और ये समझ आ जाना ही सबसे बड़ा सुकून है। कभी कभी दिल फिर भी हल्का सा उदास हो जाता है, मगर अब वो उदासी मुझे तोड़ती नहीं, बस मुझे याद दिलाती है कि मैं